आज इसकी नींद हराम करके रख दूंगा। ये देखो गाइस क्या क्या मैंने सेटअप किया है। अब तो बैठकर आराम से यहाँ पर गाना गाऊंगा, तो कृपया इस सीन का मजा उठाएं। अबे साला मेरे कान, साला यहाँ पर आकर गाना करे, हट यहाँ से। तो मेरे बेड पे यहाँ के गा रहा है, तो कितना भी कोशिश कर ले आज तुझे सोने नहीं दूंगा। अबे नहीं, कितनी जोर की लगी इसकी तो। अब तुझे बताता हूँ, रुक रुक, तुझे नहीं छोड़ूंगा। फिर से सो गया, अभी तुझे बताता हूँ। हाय बड़ी। अबे साला तू मुझे इतना परेशान क्यों कर रहा है यार? अरे छोड़ दे, मैं अब से नहीं करूंगा। साला मुझे मारा, मेरा थोबड़ा भी काट दिया। अभी तुझे बताता हूँ। ये ले तुझे नहीं छूटूंगा मैं। भाई ये क्या कह रहे तू? अभी साला इसका मतलब मैं इसका पैर दबा रहा था, साला फिर से धो दिया मुझे।